Okay. Am I audible? बच्चे लोग, am I audible? Yes, sir. Yes, no? Yes, sir. Am I audible? Okay, good. Okay, तो हम लोग ये वाला प्रॉब्लम कर रहे थे. Just tell me before going further, what is a singular matrix? What is a singular matrix? Anybody can answer. Singular matrix is a square matrix whose whose determinant value is zero. That is right. Is any whose all elements are one is called singular. That is wrong. Okay. Whose determinant value is zero is called singular. And what is non-singular? So what whose determinant value is not zero. बस खत्म. कितना इजी है. अरे ये तीसरी बार बताया मैंने. अगली बार मेरे को आंसर चाहिए. हाँ, ये ध्यान रखना. अभी ये मैट्रिक्स हमने ली थी ऑलरेडी एंड आई वाज रूट ऑफ माइनस वन विच अदर स्टूडेंट्स नो एक्सेप्ट हुसैन. ऑलराइट, आई इज नोन एज, आई का नाम क्या बताओ. एनीबडी कैन टेल मी व्हाट इज द नेम ऑफ आई. आफिफ नाम बता. जीतू, ओम, प्रिशा, आई का नाम क्या बताया था सर ने. आई नोन एज इमेजिनरी यूनिट. ऑलराइट, तो ए प्लस बी कर दे. पहले ए प्लस बी दैट इज इक्वल टू, लिखते जो मेरे साथ में, आई टू आई माइनस थ्री टू प्लस, एंड व्हाट इज बी, टू आई आई टू एंड माइनस थ्री. सो एड द टू, एड द टू में आई प्लस टू आई थ्री आई, टू आई प्लस आई थ्री आई, minus 3 plus 2 minus 1, 2 minus 3 minus 1. All right. So therefore, determinant of A plus B will be equal to determinant of 3i, 3i minus 1, minus 1, that is 3i into minus 1, minus of 3i into minus 1, that is minus 3i plus 3i, which is equal to 0. Therefore, A plus B is a singular matrix. And come to A minus B now. This is A minus B. So, A to wapas ho gaya I, 2i, minus 3, 2, B is 2i, I, 2 minus 3, so that is equal to, mera method ye hai ki main aise kar leta hu, so that there is no chance of any error, plus, minus 1 there multiply kar do, to minus 2i, minus I, minus 2 and 3, and now go on adding, so this will be I minus 2i will be minus I. 2i minus i will be i. Minus 3 minus 2, minus 5. 2 plus 3, 5. Aur isko jab determinant karenge, determinant of A minus B, that is determinant of minus i minus 5, 5. So that is equal to minus 5i plus 5i. Oh, that is also 0. Okay. Therefore, A minus B is also singular matrix. A minus B is also singular matrix. It's okay. Should I repeat with ruler or there is no need? Maaz, bache? Yes, sir. Samjha, beta? Yes, sir. Okay. Last time tum absent the, kyun absent the? Picnic mein gaye the? Haan, sir, main gaon se return aa raha tha. Mere ko to bola picnic pe gaya hua hai. Wahi, sir, Ratnagiri gaya tha main. Achha, achha, theek hai.
रस्ते में रत्नागिरी में अगर नेटवर्क हो तो मोबाइल से देखते जाने का? सर नहीं था, फोन लगाने का भी नेटवर्क नहीं था। अच्छा अच्छा ठीक है बेटा, ओके। मैं क्या करता हूँ, आज लेक्चर रिकॉर्डेड है, मैं भेजता हूँ, तो यू कैन ऑलवेज सी। मैं करता हूँ आज, मैं मिटा दो इसको, सभी ने कॉपी कर लिया तो मिटाऊ इसको। Yes, sir. मुझे लगता है रूलर मारने की जरूरत नहीं है, इट इज सो सिंपल। ओके, इसके बाद लिखो अगला प्रॉब्लम। ऐसे लिखो, फाइंड एक्स एंड वाई इफ। इफ 2x plus 1 minus 1, 1, 3, 4y and 4 plus minus 1, 6 and 4, 303, 303 equal to, बहुत आसान है, बहुत आसान है। इसके बाद मल्टीप्लिकेशन चालू करेंगे तो थोड़ा मजा आएगा इसमें चैप्टर में। थ्री फाइव फाइव एंड देन सिक्स एटीन सेवन डायरेक्टली चालू कर देते, यही प्रॉब्लम है। देयरफॉर थ्री फाइव फाइव सिक्स एटीन सेवन, व्हाट इज टू एक्स प्लस वन माइनस वन? टू एक्स माइनस वन प्लस सिक्स फाइव, वन प्लस फोर फाइव, थ्री प्लस थ्री सिक्स, 4y plus 0, 4y, 4 plus 3, 7, खत्म हो गया। By equality of matrices, x equal to 3 and 4y equal to 18. Therefore, x equal to 3 by 2 and y equal to 18 by 4 and 9 by 2. आंसर है। सर इन बुक देयर इज अ डिफरेंट, क्या सर इन द क्वेश्चन इट इज 2x प्लस y, इट्स नॉट 2x प्लस 1। अरे यार इसमें मेरे बुक में 2x प्लस 1 है, 2x प्लस y कर दे। चल ठीक है, 2x प्लस y, मेक इट 2x प्लस y, तो आंसर विल चेंज। बाय इक्वालिटी ऑफ मैट्रिसेस 2x प्लस y minus 1, right? So what? Oh, here 4y again. Afif, is this 4y only or did it change? So it is 4y. 4y. 2x plus y minus 1 equal to 3. Which this y minus 1 equal to 3. Therefore, 2x plus y equal to 4. Equation number 1. And 4y equal to 18. So, y equal to 9 by 2. Substitute in 1. And therefore, 2x plus 9 by 2 equal to 4. Therefore, 2x equal to 4 minus 9 by 2. चार दूनी आठ, आठ में से ना होंगे माइनस वन बाई टू, देयरफॉर एक्स इक्वल टू माइनस वन बाई फोर। इज दिस आंसर? जस्ट चेक। यस आई थिंक इट मस्ट बी राइट ओनली, कुछ फर्क नहीं पड़ता यार, इजी प्रॉब्लम है, एकदम इजी।
कॉपी किया, तो हम लोग अगले सम की ओर जाते हैं। ओके इसके बाद लिखो इफ इफ 2x plus b then 3a minus b then 3 4 by 4 plus minus 164 303 equal to 355 और 6 18 7 ए क्या कर दिया मैंने, सॉरी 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 व्हाट आई एम डूइंग यार, इधर का कॉपी कर लिया दूसरा प्रॉब्लम। इफ दिस इक्वल टू ओहो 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 प्लीज प्लीज रब आउट एवरीथिंग, प्लीज रब आउट एवरीथिंग। मैंने ऊपर का प्रॉब्लम कॉपी कर लिया। इफ 2a प्लस b एंड 3a माइनस b, ये गलत था, प्लीज राइट अगेन ना प्लीज। c प्लस 2d एंड 2c माइनस d इक्वल टू 2 3 4 माइनस 1 A, B, C, D. A, B, C, D. ये कॉपी करो, बहुत इजी है, इसको अपने आप करोगे। आई विल वेट फॉर 2-3 मिनट्स, हाउ विल दैट बी, विल यू ट्राई? यस सर, ट्राई करो, अपने आप करो, क्योंकि मैं सॉल्व करूंगा, तुम लोग कॉपी करोगे। इट्स वेरी सिंपल एवरीवन, आई वांट टू सी हु इज द बेस्ट, हु डज फास्टेस्ट एंड क्विकेस्ट एंड विद द आंसर। Try, try, try. क्या आंसर है बताओ, a इक्वल टू 1 इज राइट आंसर, a इक्वल टू 1 मैं खाली इक्वल टू 0 ये मैं नहीं करूं भाई, आपको आना आना चाहिए। हाउ यू सॉल्व द इक्वेशंस, दैट्स राइट। तुम्हारी आवाज बहुत धीमे आ रही है, लेकिन बहुत धीमे आवाज आ रही है, माइक जरा स्ट्रॉन्ग कर लो। एंड व्हाट अबाउट डी, डी सर 9/5, डी इज 9/5 इज राइट। अफीफ, अफीफ यू आर राइट,
Okay, now एकदम important part of this chapter that is multiplication of matrices. We'll do multiplication of matrices. So mita do? Care about? Yes, sir. Yes, sir. Okay. टाइटल लिखो मल्टीप्लिकेशन ऑफ मैट्राइसेस एडिशन सब्ट्रैक्शन तो कर लिया सुनो ध्यान से यू नो अपना एक एलजेब्रा ऐसा समझ लेते हैं अपना नॉर्मल एलजेब्रा और एक मैट्रिक्स एलजेब्रा नॉर्मल एलजेब्रा एंड मैट्रिक्स एलजेब्रा अंडरस्टैंड नॉर्मल एलजेब्रा में टू इंटू थ्री और थ्री इंटू टू और फाइव इंटू सिक्स और फाइव इंटू लेट अस से वन ये पॉसिबल कि नहीं है नॉर्मल एलजेब्रा में नॉर्मल एलजेब्रा में पॉसिबल है कि नहीं है अरे हाँ या ना बोलो ना यार नॉर्मल एलजेब्रा में तीन दूनी छे पांच छे का तीस पॉसिबल है कि नहीं माज यस और नो यस सर बोलो ना यार ऑल मल्टीप्लीकेशन एनी टू नंबर्स कैन बी मल्टीप्लाई एनी टू नंबर्स कैन बी मल्टीप्लाई बट मैट्रिक्स एलजेब्रा सपोज ए इज अ मैट्रिक्स एंड बी इज अनदर मैट्रिक्स ए इंटू बी may or may not exist. A into B may exist. B in AND and B into BA may not exist. BA may exist. But AB may not exist. AB and BA, if exist, may be unequal. ये ना बोल आपको क्या लग रहा होगा क्या सर लिख रहे हैं देखो A और B दो मैट्रिक्स है A into B है ना उनका may और may not exist. A into B possible भी है जैसे यहाँ पे तो दो नंबर possible है ही आंसर बट दो मैट्रिक्स का possible भी है not possible भी है और उसमें A भी possible है लेकिन B A possible नहीं है B A possible है लेकिन A B possible नहीं है A B और B A दोनों exist होते हैं लेकिन they may not be equal also. तो ये सब जगलरी हम लोग अभी समझेंगे कि क्या मैं एक टेबल बनाऊंगा टेबल में who will observe that part. कि सर अगर ये कंडीशन सेटिस्फाई होगी तो ही मैट्रिक्स मल्टीप्लिकेशन पॉसिबल होगा पहले कॉपी कर लो इतना एनी टू नंबर कैन बी मल्टीप्लाइड एंड देयर प्रोडक्ट is commutative. What is the meaning of commutative? Anybody can tell me? Anybody can tell me what is commutative? Anyone? Anyone who can tell me what is the meaning of commutative? Matlab 2 into 3 is equal to 3 into 2. Idhar udhar ka maal idhar udhar. A plus B, B plus A commutative. Idhar say 2 into 3 is same as 3 into 2. But A into B may or may not be equal to B into A. ये मिटाऊं क्या yes, ये मिटाऊं एवरीवन माज माज यस माज बच्चे ओके नाउ आई एम मेकिंग अ टेबल उसमें मैं ऑब्जर्वेशन देखूंगा हुज ऑब्जर्वेशन वेरी स्ट्रॉन्ग सपोज दिस इज मैट्रिक्स ए दिस इज मैट्रिक्स बी
ए बी पॉसिबल यस नो, ऐसे लिखते हैं यस नो का एक ही लिख देंगे हम लोग. ओके यस नो ऑर्डर ऑफ ए बी मैट्रिक्स. अंडरस्टैंड बहुत इंटरेस्टिंग है ये. मेरे को इसमें ऑब्जर्वेशन देखना है किसका ऑब्जर्वेशन अपने क्लास में सबसे स्ट्रांग है. सपोज मैट्रिक्स ए इज ऑफ द ऑर्डर 3/2, इसका भी ऑर्डर सपोज 3/2, तो इट डज नॉट एग्जिस्ट. व्हेन ए बी डज नॉट एग्जिस्ट देयर इज नो क्वेश्चन ऑफ ऑर्डर ऑफ ए बी मैट्रिक्स. तो वो इसका ऑर्डर इज 3/2 और इसका ऑर्डर इज 2/3. यस इट एग्जिस्ट एंड इसका ऑर्डर विल बी आंसर मैट्रिक्स का ऑर्डर विल बी 3/3. Alright, suppose its order is 1/3 or its order is suppose 2/1. No, this is not possible. 1/3, 3/1, yes, answer matrix will be 1/1. 2/3, 3/3, yes, answer will be 2/3, answer matrix. Alright. Then we can take one more example. बहुत सारे एग्जाम्पल ले सकते हैं. चलो मैं ऐसा करता हूं ए इंटू बी ए इंटू बी बी इंटू सी. यस इधर से आंसर मिल जाएगा आपको अभी. ए इंटू सी ए इंटू बी सी इंटू बी नो. चलो conclusion, who will tell me conclusion? Who can tell me when two matrix can be multiplied, when two matrix cannot be multiplied, how to find the answer matrix ka order? Bolo, anybody can tell me from this table? Mark left. Maz, are you there or no? Maz, are you there? Yes or no? Maz, हाँ कोई बताए ना, एक जन तो बोलो यार. जीतू, what do you think? When two matrices can be multiplied? So when the number of rows and columns are different. Bad answer, but well tried. Hussein Dagina? Yes. Yes, sir. When, if you, from this table, what you can conclude? Hey, abhi dekho, main tumhare andar answer generate kar raha hu. Dekho, ye 2 aur 3 jab alag alag tha, to no. Ye 2 aur 2 dono same hai, to yes. 3 aur 2 alag alag hai, to no. Ye 3-3 same hai, to yes. ये 3-3 same hai, to yes. ये बी बी सेम है तो यस, ये बी और सी सेम है तो नो. अब बताओ, चलो हिंट दे दी मैंने आपको. इफ बोलो क्या लिखो, टू मैट्रिक्स कैन बी मल्टीप्लाइड ओनली इफ क्या लिखो बताओ, ओनली इफ. या टेल मी व्हाट शुड आई राइट. So only if number of rows and columns will be same. Bad. Hussein, Afif, Maan, Jitu, Om, Prisha. Only if the number in rows is same.
अच्छा ये बताओ, ये क्या है थ्री, ये थ्री क्या है, ये थ्री कॉलम नंबर ऑफ कॉलम ऑफ फर्स्ट मैट्रिक्स इज इक्वल टू, चलो अभी बताओ क्या, ये क्या ही है, ये यस के टाइम पे देखो, ये क्या है, ये क्या है, ये क्या है, इक्वल टू रोज, नंबर ऑफ रोज ऑफ रो सेकंड मैट्रिक्स, मैट्रिक्स ये उड़ा दो तो बचा क्या टू बाई थ्री, तो दैट इज द आंसर मैट्रिक्स, बी और बी उड़ा दो तो बचा क्या ए बाई सी, दैट इज द आंसर मैट्रिक्स, ये टू और टू उड़ा दो तो थ्री बाई थ्री इज द आंसर मैट्रिक्स। समझी क्या, ये बहुत इंपॉर्टेंट कंडीशन है, मेरे को लगा कोई तो पिकअप करेगा यार कि सर क्या है मालूम है, हम लोग ऐसा देखते हैं यस कब आता है मालूम है, जब नंबर ऑफ ये दोनों इक्वल होते हैं, ये दोनों जब जब इक्वल है ना तब तब आपने यस लिखा है, ये दोनों यानी क्या मालूम है सर, ये दोनों यानी ये तो नंबर ऑफ कॉलम ऑफ द फर्स्ट मैट्रिक्स इज इक्वल टू नंबर ऑफ रोज ऑफ द सेकेंड मैट्रिक्स, अगर ये दोनों इक्वल है देन मल्टीप्लीकेशन इज पॉसिबल, ये मुझे चाहिए था आंसर। I hope that's clear. Yes. Okay, अभी है ना हम लोग क्या करते हैं, actually properties of multiplication matrix बाद में लेंगे, पहले कुछ problem चालू करते हैं, see the धपा धप कैसे find out कर देगा, कुछ ऐसे ही मैं problem बनाऊंगा and then we पहले हम लोग लेंगे little से problem of this type 3 by 2 and 2 by 3 so that you will understand how to find, but you know एक एक matrix जो draw कर रहा हूँ बहुत ही, copy कर रहे हैं सभी ने तो मैं मिटा दूँ, देखो ये बहुत इंपॉर्टेंट टेबल है, जब मैट्रिक्स मल्टीप्लिकेशन एग्जिस्ट होता है मालूम पड़ेगा कि ये होता है ऑलराइट, तो यहां पे मैक्सिमम अपने सिलेबस में थ्री बाय थ्री मैट्रिक्स, एक तो ये ध्यान रखना थ्री रोज और थ्री कॉलम से ऊपर आने वाला नहीं है हमारे सिलेबस में, तो रिमेंबर दिस टेबल इज वेरी इंपॉर्टेंट, what you have to do is tell me ye tino term yahan pe kisme hai, first row mein hai r1 ye r2 ye second row mein aur third mein r3 second ye term mein ye tino column ye tino kaun se column mein, ye tino r1 r2 r3 kaun se column mein, first column to isko bolenge c1, इसको बोलेंगे C1, इसको बोलेंगे C1, इसको बोलेंगे C2, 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 इसको बोलेंगे C3, C3, C3। ये टेबल लर्न बाय हार्ट कर लो, R1 C1 ये होगा R2 C3 लाइक दैट। डाउन A इक्वल टू three by two and b equal to two by three. Let us say three by two and three rows and two columns. 2, 3, 1, 0, 4, -1. ये हो गया 3 by 2 और ये होगा 2 by 3. तो ये होगा let us say 1, 4, -3 and 2, -6 and let us say 5. Find AB and BA. If they exist. If they exist. Alright. So, सबसे पहले मैं इधर A लिखता हूं और इधर B.
जरा मुझे बताओ ए कितना है, ए का ऑर्डर क्या है बताओ, व्हाट इज द ऑर्डर ऑफ ए? 3 into 2 3 by 2 बोलने का, और बी का ऑर्डर क्या है? 2 by 3 3 भी एग्जिस्ट और डज नॉट एग्जिस्ट, ए बी इज नॉट पॉसिबल ओनली ना, इज ए बी पॉसिबल और नॉट? सो एग्जिस्ट एग्जिस्ट एंड व्हाट इज द आंसर, ये पहले लिखने का एग्जिस्ट एंड व्हाट इज द 3 by 3 राइट, बी ए का भी करके देखते हैं, चलो बी ए का बाद में करेंगे, पहले ए बी करते हैं, ए बी के ऊपर कॉन्सेंट्रेट करते हैं। ए बी का ऑर्डर क्या है? 3 by 3 सुनो ध्यान से, एंड नाउ कम्स दिस इनटू पिक्चर, नाउ कम्स इस टर्म को सबसे पहले फाइंड आउट करना है, ये टर्म को फाइंड आउट करना है, इसका नाम क्या है इस टर्म का? इस टर्म का R1C1 तो रिमेंबर नाउ, ध्यान से सुनो, R1 of A. What are the elements of R1 in A? बताओ. R1 के एलिमेंट क्या है A में? R1 के एलिमेंट क्या है A में? R1 रो वन टू एंड जीरो. And corresponding elements of C1. B के अंदर C1 के एलिमेंट क्या है? B के अंदर C1 के एलिमेंट क्या बताओ? One into the remember. इसका corresponding element is this. और इसका corresponding element is this. तो यहाँ पे क्या आएगा मालूम है? 2 into 1 + 0 into 2 ये हो गया R1C1 खल्लास, ये क्या हो गया? R1C1 खल्लास। Now come to R1C2. R1 तो ये है 2 और 0, अभी C2 के करस्पॉन्डिंग एलिमेंट क्या बताओ? 4 and -6 तो 2 का करस्पॉन्डिंग एलिमेंट इज -6 और 4 2 का 2 0 और ये 4 6 ये देखो ये ऐसे और ये ऐसे, इसके दो एलिमेंट है 2 0, उसके दो एलिमेंट कौन से हैं? C2 के दो एलिमेंट कौन से हैं? 4 and -6 तो 2 का करेस्पॉन्डिंग एलिमेंट होगा 2 into 4 + 0 into -6 अब मुझे बताओ थर्ड एलिमेंट क्या होगा यहाँ पे? R1 C3 R1 के अगेन 2 0 बट C3 का क्या होगा? C3 एलिमेंट जल्दी बोलो, R2 के एलिमेंट 3 and 4 और वहां पे करेस्पॉन्डिंग एलिमेंट क्या है? C1 के करेस्पॉन्डिंग एलिमेंट, इसका C1 यही है, C2 यही है, C3 यही है, तो करेस्पॉन्डिंग एलिमेंट क्या है? 1 and 2 तो दिस इज 1 and this is 2 एंड व्हाट अबाउट R2 C2 R2 तो यही है और C2 ये हो जाएगा 3 into 4 + 4 into -6 अब ये अपने आप बताओ, चलो जल्दी करो R2 C3 1 into -3 and R2 stupid R2 ये R2 C3 3 and 4 और corresponding element C3 का 4 and -3 and 5 हाँ अरे अफीफ yes sir I got it yes sir हाँ तो 3 into -3 + 4 into 5 बाकी करो ये करो ये अपने आप करो, चलो R3 C1 R3 C2 R3 यानी 1 and -3 C1 C2 C3 C1 ये C2 ये C3 ये बोलो क्या लिखूं, ये लिखो जल्दी लिखो हाँ क्या देखो R3 (1 - 3) C1 (1, 2) तो 1 into 1 + -3 into 2 और ये क्या होगा 1 into 4 + -3 into
c2 minus 3 into minus 6. And you have 1 into minus 3 plus minus 3 into 5. ये कितने लोग को आया ऐसा ये कितने लोग में एग्जैक्टली ये आया हाँ समय जीतूं आई गॉट इट अब इसको बस खत्म कर दें टू देन दिस इज सिक्स एंड दिस इज माइनस सिक्स देन दिस इज चार आठ और तीन ग्यारह देन बारह माइनस चौबीस में भी माइनस बारह देन बीस माइनस नौ 11, then minus 6 plus 1, minus 5, 18 plus 4, 22, and minus 3 minus 15, minus 18. ये आंसर है क्या जरा चेक करो चेक करो ये तो एडिशन सब्ट्रैक्शन है दैट्स ओके एक बार वापस बताऊं क्या रूलर मारूं एक बार रूलर फिर से मारूं क्या हुसैन हुसैन दाजी ना सर हुसैन गॉट इट मार्ज मार्ज व्हाट अबाउट यू मार्ज सर कुड यू डू वंस मोर सर आई अंडरस्टैंड वंस मोर ओके अंडरस्टैंड बट अंडरस्टैंड ए बी ये दिया हुआ है हमको ए बी पूछा है तो पहले ए का ऑर्डर 3 बाय 2 बी का ऑर्डर 2 बाय 3 दिस टू आर सेम तो ये दोनों कैंसिल आंसर मैट्रिक्स विल बी 3 बाय 3 3 बाय 3 का ये स्टैंडर्ड मेथड है R1 C1 ये टर्म अपने को ढूंढना है R1 C1 R1 C1 तो R1 is 2 0 C1 is 1 2 तो 2 into 1 plus 0 into 2 ये R1 C1 हो गया come to R1 C2 यानी ये R1 यही है C2 है यहाँ से horizontal यहाँ से vertical तो 2 0 तो that is 2 into 4 plus 0 into minus 6 R1 C3 2 0 minus 3 5 तो 2 into minus 3 plus 0 into 5 R2 C1 ये R2 और ये C1 ये R2 और ये C2 ये R2 और ये C3 like that R2 is 3 into 1 plus 4 into 2 3 into 4 plus 4 into minus 6 3 into minus 3 plus 4 into 5 similarly R3 ये वापस बताओ एक बार फिर से कि it's clear it's clear पक्का है every one of you बीए अभी अपने आप करना बीए फिर बीए क्योंकि लेस देन वन मिनट बीए में क्या करना इधर बी लिखना इधर ए लिखना और इधर बीए करना इधर बी इधर ए और इधर बीए एग्जिस्ट और नॉट एग्जिस्ट देखेंगे हम लोग क्या है कि नहीं है बी ए बी इज टू बाई थ्री एंड दिस इज थ्री बाई टू यस सर नो एग्जिस्ट और नॉट यस सर इट एग्जिस्ट और ओनली द आंसर आंसर मैट्रिक्स क्या होगा 2 into 2 into 2 into 2 into 2 into 2 में खाली इतना लेने का 1 2 3 4 keep that in mind r1 c1 r1 c2 r2 c1 मतलब इतने में आंसर आ जाएगा less than 1 minute start